हेलो फ्रेंड्स, ये प्रोसेस चल रहा है अपना पायलट लर्न का। बट मीटर के अंदर थोड़ा सा डिफरेंट लैपटॉप के अंदर दिखा रहा है और अपने को होल्ड खाली रखने के लिए बोला है, एक्सीलेटर और ब्रेक, और ये सिस्टम चल रहा है इसमें ऑटो। तो ये न्यू टाइप की कोडिंग है स्कोडा रैपिड के अंदर, वॉक्सवैगन पोलो वेंटो। और ये अपना VCDS है, जो ओरिजिनल सॉफ्टवेयर आता है वो है। इसमें थोड़ा प्रोसेस अलग दिया है।